लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। सॉरी बोल दे सॉरी। आजकल लंदन में इंडिया से बहुत लोग आ रहे हैं। एयरफेयर कम हो गया है ना, टूरिस्ट तो आएंगे ही। थैंक यू का मतलब है लीव। चीनी कॉफी का टेस्ट बर्बाद कर देती है। मुझे चीनी पसंद है। तो आपको कॉफी पसंद नहीं? चीनी हैदराबादी ज़ाफ़रानी पुलाव का टेस्ट बर्बाद कर देती है, कॉफी का नहीं। सॉरी बोल दे। लंदन में आप कौन से होटल में ठहरी हैं? होटल में नहीं, शालिनी के घर पे ठहरी हूँ। शालिनी जो मुझे आपके रेस्टोरेंट में लाई थी उस दिन, उस मीठी शाम को, जिस दिन आपने ज़ाफ़रानी पुलाव। अच्छा, तो आप यहीं पास में ठहरी हैं। शायद इसीलिए आप रोज मेरे इस रेस्टोरेंट के इर्द गिर्द घूमती रहती हैं। वैसे एक और कारण है, मुझे अपनी बेइज्जती कराने का शौक भी है। आई एम सॉरी बोल दे। सॉरी। कैसे भी बोलो यार, 5 सेकंड से ज्यादा नहीं लगता सॉरी बोलने में। वैसे आप हैं कहाँ के? दिल्ली। माँ बाप भी दिल्ली में रहते हैं? सिर्फ पापा, माँ अब नहीं है। हाँ, अब समझा। क्या समझे? आप लंदन क्यों आई हैं? क्यों आई हूँ? गम भुलाने के लिए लंदन की हवा अच्छी। कैसा गम? माँ जब छोड़ के चली जाती है तो आमतौर पर आम लोगों को गम होता है। माँ को गुजरे 23 साल हो चुके हैं। फिर कौन सा गम है आपकी जिंदगी में? कौन सा गम? आई एम सॉरी, ये आपकी निजी जिंदगी आई। नहीं, वो तो है, लेकिन मेरी निजी जिंदगी में कोई गम है, ऐसा क्या लगता है आपको? आपके इस गम भरी शक्ल को देख के। कहाँ है गम शक्ल में? इधर, इसमें बड़ा चम्मच में देखिए। देखा आपको गम उन आंसू बहने के लिए रेडी आंखों में। जब ऐसी आंखें अपने घर से दूर किसी बेस्ट फ्रेंड के पास लंदन भाग कर आती हैं और खोई खोई सी बेवजह घूमती हैं, तो कोई भी अंधा कह सकता है कि इन आंखों में जरूर कोई ट्रेजेडी है। जैसे? कोई पर्सनल ट्रेजेडी। जैसे? नहीं, जैसे बताइए ना। क्या? नहीं रहने दीजिए अब। नहीं, बहुत क्या पर्सनल? नहीं, पर्सनल मतलब। It's all right. बोलिए ना, क्या मतलब? छोड़िए ना। अरे पर्सनल ट्रेजेडी मतलब क्या? कोई हस्बैंड डिवोर्स, कोई बॉयफ्रेंड टूटा रिश्ता। आई एम सॉरी, आपकी पर्सनल लाइफ है ये, मुझे नहीं, वो पूछना तो नहीं चाहिए है। आपसे, बट लेकिन अगर कोई हस्बैंड या डिवोर्स, शुक्र है ऐसा हुआ नहीं अब तक। क्या हस्बैंड या डिवोर्स? क्यों? ये इन्फॉर्मेशन नहीं है मेरी आंखों में? है, लेकिन मैं आपकी जुबान को मौका देना चाह रहा हूँ। थैंक यू। अगर कोई पर्सनल ट्रेजेडी जैसे टूटा रिश्ता हुआ भी है तो मैं यहाँ क्यों होंगी? वो होगा ना यहाँ, वो टूटे रिश्ते का दूसरा हिस्सा। ईगो औरतों के लिए अच्छा नहीं होता। और आपके लिए ठीक है? अहम होता तो मैं आपको वो नहीं देता जो मेरी जिंदगी का अहम हिस्सा बन गया। ले लीजिए, बाहर बारिश हो रही है। ये छतरी दे दिया, वापस नहीं किया तो बेहतर दांत है ना, लंदन म्यूजियम को बेच के नई छतरी लिया बॉस के लिए। आइडिया अच्छा है। लंदन में तो हमेशा बारिश होती रहती है। जाते समय अगर मैं अपने हर कस्टमर को एक छाता दे दूं तो वापस करने के लिए उसे एक बार और तो रेस्टोरेंट। छतरी किसी को दे दे तो समझो उसका संसार खुल गया है। यही माया है। मेरी माँ को तो छतरी पसंद नहीं है। कितना छतरी ट्राई किया, डोटेड, रिब्ड, फ्लेवर्ड, बनाना, स्ट्रॉबेरी, चॉकलेट, उसको तो टेस्ट ही नहीं है। अबे मतलब तू और माया नो छतरी?
एक्टिविटीज। ओ कल पक्का, प्रॉमिस। ओके Where's the umbrella? क्या बॉडी है मुस्टंडो की। 50-60 साल के हैं, कोई बोल सकता क्या गबरू जवान दिखते हैं। जरूर रोज जिम जाते होंगे। खाना खाया? खा लिया, मैं इतनी देर नहीं रुक सकती। अच्छा हुआ पहले खाना खा लिया तुमने। ये खाने के बाद तू जिंदा है, इसका मतलब मैं भी जिंदा रहूंगा। बाबू तू डर मत डर, हम कुछ सोचते हैं। हाँ कुछ सोचते हैं। बस सोचने के लिए दिमाग चाहिए, दांत नहीं। सोचते हैं। सीने वापस नहीं जाना? ये रेस्टोरेंट आप ही का है ना? अब तक खरीदना है आपको? इस रेस्टोरेंट के खाने की जब कोई तारीफ करता है तो वो तारीफ आपको मिलती है ना? हाँ। इस रेस्टोरेंट के खाने को जब कोई गाली देता है तो वो गाली भी आप ही को मिलनी चाहिए ना? तो बाबू को क्यों घर भेज रहे हैं? घर तो आपको जाना चाहिए ना? नहीं? अरे जल्दी जल्दी जल्दी। वो लेके आओ ना। हाँ बाबू इंडिया गया? बस नहीं बस, बुलाऊं? इंडिया की परेशानी कम नहीं कर सकते तो बढ़ाएं क्यों? ग्लव्स चीनी से दूर रखना उसे। जैसे क्या हुआ शालिनी? जैसन इतने गुस्से में क्यों गया? कुछ नहीं यार, मैंने उसे कह दिया कि मैं किसी और को चाहती हूँ। किसको? बस यूं ही जरा उसे जलाने के लिए बोला। वाई शालिनी, तूने बिल्कुल ठीक नहीं किया। You're absolutely wrong. There's nothing wrong, honey. तू नहीं जानती मर्दों को, जब तक झटका न लगे लाइन पर नहीं आते। हर सैटरडे सेम ओल्ड स्टोरी। फ्रेंड्स के साथ बियर पियो और फिर फुटबॉल देखो। 5 मिनट का सेक्स और 8 घंटे के खर्राटे। क्यों करूं मैं ऐसे इंसान के साथ शादी जिसके पास मेरे लिए हर हफ्ते सिर्फ 5 मिनट का वक्त है? Come on शालिनी, Jason is a nice guy. जलने दे, अपने आप आएगा लाइन पे। वॉच वॉच। क्या बना रहे हो? क्या यार? कैसा फिट? इसमें चीनी कम है। कम है? है। शुगर फ्री डालो, शुगर फ्री। इससे फिट रहोगे। खाना बनाना कोई पेशा नहीं है। दांत अंदर। सुनो सुनो, मेरी कोई छतरी वापस कर। छतरी? आपकी छतरी। Come on. Thank you. खाना बहुत अच्छा था। पता है, कैसे? चेहरे पे इतनी खुशी जो झलक रही है। और आपको लगता है कि सिर्फ आपके खाने की वजह से है? सामने वाली कुर्सी की वजह से भी हो सकती है। भाग गया।
बिजी आदमी है, पूरा दिन एक ही रेस्टोरेंट में थोड़े ही बैठे रह सकता है। तो पूरा दिन वो कहाँ बैठा रहता है? अब ये जानने के लिए तो मुझे एक पूरा दिन जेसन के साथ गुजारना पड़ेगा। जेसन? जेसन, नाइस नेम ना? बॉयफ्रेंड है शालिनी का। बेचारा बहुत परेशान था तो मैं उसे कुछ एडवाइस दे रही थी। तो क्या एडवाइस दिया आपने जेसन को? जलन हो रही है कि सिर्फ अंग्रेजों को मेरी एडवाइस मिल रही है। मैं सलाह लेता नहीं देता हूँ, और मेरी सलाह यह है कि आप मेरी छतरी वापस करने के बारे में सोचिएगा भी मत। यहाँ आने की कोई वजह भी तो होनी चाहिए। हाँ, हमारे रेस्टोरेंट के मेन्यू में बहुत सी वजह हैं। हर वजह मेन्यू में नहीं होती। खाने से इनकार कर दे तो समझो उसके भीगने का वक्त आ गया है। वाह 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 वाह। दाल में कुछ काला है। काली दाल खाली नहीं रहेगी तो और क्या रहेगी? ए, हैप्पी बर्थडे। थैंक यू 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 हैप्पी बर्थडे। थैंक यू। सो स्वीट। चलो आज तो बहुत स्वीट हो गया, कल शुगर लेवल चेक कराना पड़ेगा। डीवीडीज। हे, आज बर्थडे मेरा है, गिफ्ट मुझे मिलना चाहिए तुझे कल। प्रॉमिस, मदर प्रॉमिस, मदर प्रॉमिस। क्या हो रहा है लाइफ में? हाँ, कुछ नहीं। तो फिर आज क्यों गया था जिम? आज मूड में था। क्यों मूड में था? फिट रहने के लिए। क्यों फिट रहना था? सैडिंदी। हे सेक्सी, चुप। क्यों छुपा रहे हो? 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64। आ गई आ गई। चलो चलो चलो, आ गई आ गई। आपका बर्थडे है? नहीं, आज इस केक का जन्मदिन मना रहे हैं हम लोग। अभी अभी ओवन में पैदा हुआ है। हैप्पी बर्थडे मिस्टर केक। ये केक का कौन सा बर्थडे है? 60। चलें? यहाँ नहीं, वहाँ कोने में चल के बैठते हैं। ओके। आपकी मूछें बहुत खूबसूरत हैं। थैंक यू। आप केक नहीं खाएंगे? ना, मैं केक नहीं खाता। क्यों? मुझे डर है इतनी चीनी खाते खाते कि यहाँ पर मैं लॉरेल हार्डी न बन जाए। सो फनी। You know, there is a very, very, very funny show in town. Comedy theater. Piccadilly Circus में. Fantastic show. You must go there. कल रात 8:30 बजे. Piccadilly Circus. Comedy theater. वेरी सॉरी, आपकी छतरी अब तक मेरे पास है। वहीं ले लेता हूँ ना कल शाम को थिएटर में। मतलब 8:30 बजे कल शाम। मतलब 8:30 बजे कल शाम को पिकेडेली सर्कस। Why don't we go?
आप और मैं साथ साथ कॉमेडी थिएटर कल रात। रात? 8:30 बजे लंदन में रात कहाँ होती है? अच्छी खासी रोशनी रहती है, डरने की कोई जरूरत नहीं है। हर लड़की के लिए यही लाइन यूज करते हैं आप। What do you mean? What do you mean? What? अकेली लड़की को देख के आपने सोच लिया कि ये आराम से आ जाएगी? मेरे माथे पे बोर्ड लगा है क्या अवेलेबल? आप सब मर्द एक जैसे क्यों सोचते हैं? वन ट्रैक माइंड। थोड़ा सा हंस बोल लिया तो सीधा कल रात 8:30 बजे कॉमेडी थिएटर। साथ साथ जाएंगे, साथ साथ खाएंगे, साथ साथ देखेंगे, साथ साथ सोएंगे। छी, आप लेट तो नहीं होंगे ना? कॉमेडी क्लब के बगल में गली है, 10 कदम पे एक कचरे की पेटी है। अगर मुझे आने में देर हो गई, जिसके चांसेस हैं कम, उसी में फेंक दीजिएगा, वहीं से ले लूंगा।